क्या मैं एक्चुअली सर्दी खांसी होती है तो लोग यूजुअली विक्स लगाते हैं, बाम लगाते हैं। अगर सिर दर्द होता है तो बाम लगा देते हैं या फिर विक्स लगा देते हैं नाक के ऊपर। बट उनको ये नहीं पता विक्स जो आपकी सर्दी है वो उसको अंदर दबा देता है और सर्दी बाहर अच्छे से नहीं निकल आती है। तो जो वेट कफ होता है, जो कफ बाहर निकलने वाला होता है, वो विक्स के वजह से अंदर ही बैठ जाता है और उससे सांस लगने की तकलीफ मोस्टली पेशेंट में दिखाई देती है। मैं मोस्टली पेशेंट को अवॉइड करने को कहती हूँ कि आप विक्स ना लगाएं, बाम ना लगाएं। अगर ज़्यादा आपको सांस लेने में तकलीफ़ हो रही है तो आप गर्म पानी, सिर्फ प्लेन गर्म पानी, ना उसमें विक्स डालिए ना कुछ ऐड कीजिए, सिर्फ प्लेन गर्म पानी की भाप लेनी बहुत ज़रूरी है। उससे आपको बहुत 40 to 50% आपको रिलीफ मिलेगा। तो ये सब चीज़ें आप करो तो आपको जल्दी रिकवरी मिलेगी।